पोको X6 Pro के ये 5 फीचर्स आपको बहुत पसंद आने वाले हैं। नंबर 1, ये हाइपर ओएस पे रन करता है और MIUI के कंपैरिजन में ये ज्यादा स्मूथ है और ब्लोटवेयर भी कम है। नंबर 2, इसमें अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है जिससे आप अपने हार्ट रेट को भी मॉनिटर कर सकते हो। नंबर 3, टॉप नॉच परफॉर्मेंस है इस फोन की। Flawless victory. गेम स्मूथली रन करती हैं और बेंचमार्क प्लेटफॉर्म्स पे भी अच्छा रिजल्ट दिखाया है इस फोन में। नंबर 4, इसकी 1.5K डिस्प्ले बहुत ब्राइट है, कलर्स भी पंची हैं और बेजल्स भी मिनिमल है। नंबर 5, ये बहुत ही लाइट वेट है और बिल्ड क्वालिटी बहुत सॉलिड है इस फोन की। लाइक एंड फॉलो फॉर मोर सच वीडियो।